अफ्रीका के सुनहरे जंगलों में सुबह की पहली किरणें एक विशाल चट्टान पर उतरती हैं। वहीं खड़ा होता है राज, जंगल का सबसे शक्तिशाली शेर। लेकिन उसकी असली ताकत उसका छोटा बेटा अर्जो है। अर्जो 2.5 महीने का एक प्यारा शावक, जिसकी चमकती आंखें किसी का भी दिल पिघला दें। हर सुबह राज प्यार से उसे जगाता है और धीमे से कहता, चल मेरे छोटे, दुनिया देखनी चाहिए, डर निकल जाएगा। अर्जो हंसते हुए उसके पीछे दौड़ता है। सुबह की रोशनी, हल्की हवा और पिता बेटे की यह छोटी छोटी खुशियां, यही उनकी दुनिया थी। लेकिन दिन बीतते गए और दुनिया बदलती गई। राज अर्जो को सिखाता, शेर ऐसे चलता है, बड़े कदम, नजरें चौकन्नी। और अर्जो, वह खेल में पापा की पूंछ पकड़ लेता। राज नकली गुस्सा दिखाता और अर्जो डरने का नाटक करता। उनकी हंसी जंगल में गूंजती रहती। लेकिन धीरे धीरे हालात बदलने लगे। जंगल में शिकार कम हो गया, पानी घटने लगा और राज पहले जैसा तेज नहीं रहा। उसके कदमों में थकान आ गई थी और कई बार उसके चेहरे पर दर्द की लकीरें नजर आती। अर्जो कुछ समझ नहीं पाता, लेकिन महसूस करता था कि उसके पापा अब पहले जैसे नहीं रहे। फिर एक शाम दूर से लकड़बग्घों की हंसी हवा में फैलने लगी। एक बड़ा झुंड धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ रहा था। राजा ने बेटे की ओर देखा और खुद को सीधा करते हुए बोला, जब तक मैं हूं कोई तुझे छू नहीं सकता। उस रात राजा अर्जो को एक पहाड़ी गुफा में छुपाता है। वह बार बार पीछे मुड़कर देखता, जैसे हर पल यह सोचता हो कि उसका बेटा उसके बिना कैसे जिएगा। अर्जो डरते हुए पूछता, पापा आप डर रहे हो? राज मुस्कुराता है और बोलता, शेर कभी डरते नहीं, लेकिन पिता अपने बच्चों के लिए चिंता जरूर करते हैं। रात गहराती है और लकड़बग्घों का झुंड गुफा के बाहर इकट्ठा हो चुका है। उनकी गर्जना, उनकी बदबूदार सांसें हवा भारी कर देती हैं। राज अपनी आखिरी दहाड़ लगाता है, इतनी जोरदार कि पेड़ों के पत्ते कांप जाते हैं, पक्षी आसमान में उड़ जाते हैं और अर्जो का छोटा दिल डर से कांप उठता है। फिर लड़ाई शुरू होती है। राज अकेला और लकड़बग्घे दर्जनों। हर चोट के बदले वह 2 को गिरा देता है। लेकिन भूख, प्यास और बढ़ती उम्र उसके शरीर को कमजोर कर चुकी थी। अर्जो गुफा के अंदर छिपा टूटे हुए दिल से चिल्लाता रहता, पापा पापा वापस आओ। लेकिन उसकी आवाज जंगल के शोर में खो जाती है। फिर एक जोरदार टक्कर, एक भारी गर्जना और फिर सन्नाटा। अंधेरे में सिर्फ हवा की धीमी सी आवाज और दूर कहीं रात का डरावना सन्नाटा गूंजता है।